खाने के बाद मेरे अंदर कुछ ज्यादा ही एनर्जी बहने लगती है। इस बार किसी बड़ी चीज का शिकार करेंगे। ये अरे वो तो बहुत मजा आया मास्टर। चेहरा उतरा हुआ लग रहा है। कुछ सोच रहे हो क्या? हाँ, कुछ सोच ही रहा था मैं। तुम सबको टहलकर कैसा लगा? बहुत ही अच्छा। सुई ने प्यू प्यू किया, फिर मैंने किया बूम बूम। अरे वाह, तुम दोनों तो कुछ ज्यादा ही खुश लग रहे हो। किसका शिकार किया आज? हाँ, जानता हूँ, तुम्हें व्यू से देखना है। ड्रैगन!